फ्रेंड्स, मैं हूं नीरज शर्मा, इंटरनेशनल योगा ट्रेनर एंड सुजोग थेरेपिस्ट। आज हम बात करते हैं बेड ब्रीथिंग की। जिसे भी ये प्रॉब्लम है उन लोगों को कभी भी किसी से बात करने में बहुत ही अनकंफर्टेबल फील होता है, या फिर जब वो कभी ग्रुप में खड़े हैं और उनको बोलना पड़े तो उनको बहुत एम्बैरेस फील होता है। ये प्रॉब्लम क्यों होती है? क्योंकि हमें जब भी हम या तो हमारी हाइजीन का ध्यान नहीं रखते, या फिर हाइजीन के साथ में बहुत ही ज़्यादा क्वालिटी फूड को प्रायोरिटी न देते हुए जंक फूड का सेवन करना, इस कारण से भी हमें ये प्रॉब्लम हो सकती है। हमारी ये प्रॉब्लम जीभ जहाँ पे ख़त्म होती है वहाँ पर बहुत सारे बैक्टीरिया होते हैं, उन बैक्टीरिया के कारण भी हो सकती है, या फिर किसी को लीवर की या फिर किडनी से रिगार्डिंग प्रॉब्लम हो, या फिर कोई भी मेडिकल टर्म्स के कारण ये प्रॉब्लम हो सकती है। तो आइए अब बात करते हैं हम इसकी ट्रीटमेंट की। इस ट्रीटमेंट को हम दो तरीके से करेंगे। एक तो मैं आपको मसाज पॉइंट बताऊंगी और एक बताऊंगी मैं आपको मेथी दाने की मदद से। मसाज पॉइंट पहले हम डिस्कस कर लेते हैं। मसाज पॉइंट आएगा आपकी चीन पर, यहाँ इस जगह। इस पॉइंट को आपको क्लॉकवाइज 30 से 40 सेकंड तक स्टिमुलेट करना है और एंटी क्लॉकवाइज दोनों तरफ, इस तरीके से। इस पॉइंट को डेली आप जब भी आप सुबह मॉर्निंग में उठे, योगा या प्राणायाम जो भी कर रहे हैं या फिर नहीं भी कर पाए, जब भी आप ऑफिस में बैठे हैं तब भी आप स्टिमुलेट कर सकते हैं। इसके साथ ही हम बात करते हैं उस सेकंड पॉइंट की, जिससे आपको काफ़ी इस प्रॉब्लम से रिलीफ मिलेगा। इस प्रॉब्लम के लिए आपको हमारी जो इंडेक्स फिंगर है, इंडेक्स फिंगर की ये पॉइंट मिलेगा आपको अपर जॉइंट के मिडिल में, यहाँ इस जगह। आपको कोई भी प्रॉप की सहायता से इसे पहले स्टिमुलेट करना है। ये पॉइंट बायलैटरल है, दोनों उंगलियों में मिलेगा, सेम लोकेशन। इसमें भी इंडेक्स फिंगर लेफ्ट हैंड में भी इंडेक्स फिंगर पे मिलेगा और राइट हैंड में भी इंडेक्स फिंगर पर ही मिलेगा। कहाँ मिलेगा? अपर जॉइंट के मिडिल में, इस जगह। मैं आपको पेन से निशान लगा के बता देती हूँ। यहाँ सेम दूसरे हाथ में, इस जगह। इसे लगाने के बाद आप इसे प्रॉप से थोड़ी देर स्टिमुलेट कीजिए, हल्का डीप प्रेशर देते हुए उसे रोटेट कीजिए एंड रोटेट करने के बाद रिलीज कीजिए। इसे 5 से 7 बार आपको रोटेट करना है, जिससे वो पॉइंट एक्टिवेट हो जाए। एक्टिवेट होने के बाद आपको एक सर्जिकल टेप पर मेथी दाना लगाकर कुछ इस तरीके से उस पॉइंट पर अप्लाई कर देना है। दोस्तों, आपको ये कलर नहीं लगाना है, आप उस पॉइंट पर इसे अप्लाई कर देंगे कुछ इस तरीके से। इसी तरीके से दूसरे हाथ में भी अप्लाई करना है, उसी पॉइंट पर, सेम लोकेशन। ये पॉइंट कुछ इस तरीके से दिखेगा। इसे आप इस्तेमाल कीजिए और इसकी बेनिफिट का फ़ायदा उठाइए। इसके साथ ही अगर आपकी कोई मेडिकल की तरफ से कोई ट्रीटमेंट चल रहा है तो उसे भी मत रोकिए। आप इस ट्रीटमेंट को साथ में ले सकते हैं, लेकिन उसको भी साथ में चलने दीजिए। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप उस ट्रीटमेंट को रोक दीजिए और सिर्फ इसे करिए। आप इस दोनों ट्रीटमेंट को साथ में कर सकते हैं, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। इसके साथ आज की वीडियो में बस इतना ही। मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। इसके साथ आपके कोई कमेंट है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर करें। थैंक यू।